स्टार्ट कर दे। नीचे गए तो जाओ थोड़ा सवारी मुड़ रही है अभी रोक के। स्टार्ट कर दे। जब कट रहा होता तब बनाना होगा। आगे लेके आ रहे कैमरा यहाँ अब जिसमें बट हो रहा है उस बट वाले की पोजीशन में कटर यहाँ पे मेरा सेंसर के पास है। बहुत अब पूरी मशीन की वीडियो दिखा दूँ यहाँ पर। यहाँ हो गया ना नहीं वो अलग खर्च था।